बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर जनवरी की 2 है और हमने बारबेक्यू का प्रोग्राम बनाया है। मियाँ नसीर, मैं, मियाँ उस्मान और मियाँ कामिल और कुछ दोस्त अहबाब और भी हैं। तो बस स्टार्ट हो गया है काम। अब फ्रूट सैलेड से स्टार्ट कर दिया है माशाल्लाह। जी आज माम और शान दोनों ही माशाल्लाह बड़ा इंजॉय कर रहे हैं बारबेक्यू पार्टी को ना। इंजॉय कर रहे हो ना आप दोनों? माशाल्लाह जी, ये कबाब हो गए और ये चिकन से मलाई बोटी है। ये मलाई बोटी है माशाल्लाह से। माशाल्लाह दोनों यंग बच्चे हैं अभी और अभी से अपने काम में मास्टर हो गए हैं। सर्दियों में ना ये कम से कम हफ्ते में एक दफ़ा तो इंसान को बारबेक्यू पार्टी रखनी चाहिए। इस सर्दियों में कुछ ज़्यादा ही बारबेक्यू में खा रहा हूँ आजकल। सारी कितने दे रहे? कितने? 15 मिनट लगे। अच्छा ये हाल है वालों तो बात वाले एक कबाब शुरू करे सो ठीक माशाल्लाह। आज हमारी ये बारबेक्यू पार्टी में मियाँ कामिल साहब ने भी शिरकत की है। इनका भी तादिल से शुक्रगुजार हैं हम। अभी कुछ और मेहमान भी आ गए। बस माशाल्लाह अब्दुल्ला मियाँ ने भी ज्वाइन कर लिया हमें। बहुत मेहरबानी अब्दुल्ला मियाँ। कहाँ? बैठ जाओ अब्दुल्ला, बैठ जाओ। अच्छा चलो ठीक है। गर्मियों में जो आ रहे हैं ना, इनका ये अपना मजा है। अब्दुल्ला कहता था कि आज मैंने कहीं जाना है, कुछ मेहमान वगैरह आए हुए हैं, बड़ी मुश्किल से बिठाया इसे, मैं गया ज्वाइन कर लिया, आ गया। माशाल्लाह माँ भी बहुत खुश हैं आज। शान मियाँ आप भी खुश हो? शान ओके चलो माशा। चले ये भी सर्दियों को तोहफा ही है। बस टिक्के भी ओके हैं। बस ओके थी मोबाइल वाली की नहीं चेक करें ऐसे। आंदे पंती शर्म कर रहे हो आप दोनों, ठीक है ना? हाँ खुल के खाओ बेटा, खुल के खाओ। कामिल भी और आप दोनों माशाल्लाह भी टिक्के भी आ गए हैं। अल्लाह ताला के करम से ना, अल्लाह ताला के फजल से टिक्के भी आ गए हैं। बस शुरुआत करते भी आ गया है, कबाब भी आ गया है। हाँ अब्दुल्ला और कामिल के कैसे से फील हो रहा है? अच्छा माशाल्लाह जी। अब चावल भी बीच में ऐड कर लिए हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है। गेट टू गेट है मियाँ नसीर का एक दो बार फिर, बड़ी मेहरबानी।
और हम उन्हें कहेंगे कि हर हफ्ते ये काम किया करें। तो देखो तो सारी बाहर बर्फ़ है, लेकिन माशाल्लाह इस अंगूठी की वजह से ना, अंगीठी की वजह से जरी भी सर्दी नहीं लग रही है बिल्कुल। बस अब रात बहुत ज़्यादा हो गई है तो अभी चाय पीनी है। मियाँ साहब ने कहा कि चाय पी कर जाना आपने। बस चाय पीते हैं और उसके बाद फिर अपने घर को। बहुत अच्छी रही है आज, खाना भी बहुत अच्छा था और साथ में माहौल भी बहुत अच्छा ही बनाया हुआ है मियाँ साहब ने ना। बड़ी मेहरबानी मियाँ साहब नहीं माशाल्लाह। आज बहुत खुश हूँ मियाँ नसीर साहब। और ये मेरा भांजा अब्दुल्ला हो गया, बड़ा होनहार बच्चा है माशाल्लाह। और ये मेरा छोटा बेटा कामिल हो गया। तो माशाल्लाह आज बहुत मज़ा आ रहा है कि बच्चे भी साथ हैं और हम बड़े भी हैं, तो इंजॉय करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। उस्मान मियाँ ने आज माशाल्लाह बड़ी खातिर की है हमारी, बहुत मेहरबानी। बस अब आखिरी आइटम जो है ना, ये गजरेला और इसके साथ जो है ना चाय। बस अब ये खाते हैं और उससे जाते हैं वतनानु। बस अब चाय और गजरेला, चाय के साथ गजरेला और उसके बाद फिर मियाँ सुभान का शुक्रिया अदा और उसके बाद घर अपने। नसीर और मियाँ उस्मान साहब की बड़ी मेहरबानी है जो आज माशाल्लाह इतनी पुरतकल्लुफ़ दावत का एहतमाम किया। और अब निकल रहा हूँ घर की तरफ।